changes during the formation of a pollen grain from microspore. Okay, changes during formation of pollen grain from microspore. Microspore is not the pollen grain, right? Microspore mother cell, which is a diploid cell, right, undergoes meiosis. After this meiosis, four microspores are formed. These four microspores, right, when formed, they form a tetrad. Char se bani hui ek cheez, a unit made up of four things, tetrad. Theek? Now each microspore would now become a pollen grain, right? So basically there are certain changes which are happening during the formation of pollen grain from the microspore. Now these changes are: cytoplasm becomes dense. Why? Pollen grain has to survive for a significant period of time. Anemophily, entomophily, whatever kind of pollination would be there, it has to sustain a significant period of time. Then over this cell wall of the microspore, another layer is added by the tapetal cells. This layer is known as the exine, right? Sporopollenin ki bani hui ek layer ban jati hai, which is known as exine. Exine is not continuous, usme chote chote pores hote hain ya slits hoti hain, wo baad mein discuss karte hain, theek hai? But exine is formed. Now microspore cell wall, the cell wall of the microspore becomes the entine. Ab hum isko kya bol dete hain, ab aapko ek aisa structure dikh raha hai jisme do layers hain, ek bahar wali layer aur ek andar wali layer. The inner layer becomes the entine. Now why are you calling it entine? Because within the entine, right, whatever the mass is, it is now going to divide into two things. Ab ek functional unit ban rahi hai, pollen grain, right? Pollen grain is a grain, right? It's not a cell, it's not a pollen cell, it's a grain. Jaise hum wheat grain bolte hain, hum maize grain bolte hain, rice grain bolte hain, theek hai? So this word grain has a specific meaning. Abhi discuss karte hain kya grain ka matlab kya hota hai. But ye ek functional unit ban rahi hai, और इसके अंदर जो मास है अब वो एक लार्जर और एक स्मॉलर सेल में डिवाइड हो गया. लार्जर सेल को हम क्या बोल देते हैं, वेजिटेटिव सेल. और जो स्मॉलर सेल है ये क्या बन जाता है, ये क्या बन जाता है, जेनरेटिव सेल, राइट, जेनरेटिव सेल. ठीक है, तो अब ये दो सेल्स बन गए. वेजिटेटिव सेल forms the pollen tube and the generative cell forms male gametes, which are टू इन नंबर, राइट. तो इन दोनों सेल्स में फ़र्क है. तो अब अगर हम इसका स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करें तो ये आपको एक इस तरह का ऑर्नामेंटेड कुछ खुरदुरा सा कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बाहर को नज़र आता है. ठीक है, इसके अंदर आपको एक कंटिन्यूस लेयर नज़र आएगी इस तरह से. इसके अंदर आपको दो सेल्स नज़र आएंगे, एक छोटा सेल है, ठीक है, और एक बड़ा सेल है. तो इस स्ट्रक्चर को अगर आप देखो तो क्लियरली एक चीज़ समझ में आ जाती है, ये जो चीज़ है ये ऑब्वियसली ये तो नहीं है. ठीक है, इसमें दो सेल्स हैं, इसमें एग्जाइन नहीं है. ठीक है, अब ये जो डिफरेंशिएशन है ये कब होता है, जब माइक्रोस्पोर से पॉलन ग्रेन बनता है. ठीक है, तो अब आपने इसको ग्रेन क्यों बोला. ग्रेन वर्ड हम यूज़ करते हैं, ग्रेन ये वर्ड हम तब यूज़ करते हैं बायोलॉजी में जब किसी स्ट्रक्चर के ऊपर जो सेल वॉल आपको दिख रही है, जो कवरिंग आपको दिख रही है, लेट अस सपोज इसके ऊपर हम एक, ये तो इसकी खुद की है. ठीक है,
ठीक है। लेकिन इसके अलावा इसके ऊपर कुछ तो ऐसा ऐड हुआ है जो इसने खुद ने नहीं बनाया, तो ये क्या है, इसका ओरिजिन कैसा है? एग्जोजीनस। और ये जो है इसका ओरिजिन कैसा है? एंडोजीनस। ठीक है, तो एंडोजीनस और एग्जोजीनस ये दो डिफरेंट तरह की चीज़ें हैं सेल वॉल्स होने की वजह से, इसे हम क्या बोल देते हैं, ग्रेन। ठीक है, तो अगर अब आप इसे वीट ग्रेन या मेज ग्रेन के साथ कंपेयर करो, मेज ग्रेन का आपने डायग्राम बनाया होगा, ये जो मेज ग्रेन है भुट्टा, इसका जो दाना होता है, ठीक है, जब हम इसे पॉपकॉर्न बनाते हैं तो ये फूटता है जोर से, पटक करके आवाज़ आती है। ठीक है, तो ये जो आवाज़ आ रही है ये बेसिकली किस चीज़ के फटने की वजह से आवाज़ आ रही है? सीड के रप्चर होने की वजह से? नहीं, ये जो बाहर की तरफ है जो कि रप्चर हुआ है, ये क्या है? दिस इज द ओवेरियन वॉल विच इज द फ्रूट वॉल। अब ये ओवरी से डिराइव्ड है तो ये एक्सोजीनस होगी, और ये वॉल किसकी है? दिस इज द वॉल ऑफ ओव्यूल, द ओव्यूल वॉल। ओव्यूल इज बिकमिंग सीड, तो ओव्यूल की वॉल तो उसकी खुद की हुई। ठीक है, तो बेसिकली आपको जो अब ये सीड नहीं रहा क्योंकि इसके ऊपर एक वॉल एक्सोजीनस ऐड हो गई, तो अब ये क्या बन गया? ग्रेन। ठीक है, तो इसलिए पॉलन ग्रेन को हम क्या बोल देते हैं, एक पॉलन, सॉरी पॉलन को हम क्या बोल देते हैं, पॉलन ग्रेन, बिकॉज दिस इज नाउ एक्सोजीनस इन ओरिजिन। ठीक है, दिस इज एक्सोजीनस एंड दिस इज एंडोजीनस इन ओरिजिन। ठीक है, ऐसा।